everyone, good morning. Welcome back to the channel Lone World Live Lifestyle. तो आज एक्चुअली मु गोटे बहुत बढ़िया बहुत हेल्पफुल वीडियो बनवाई जाऊँगी मु भाविली कि आपण मान पाखे शेयर करदेवी सेटा है जमीक एवं चलती विंटर सीजन चलती तो विंटर रे कौन हुए छोट पिला मानू स्पेशली फास्ट प्रथम वर्ष छुआ मानू बहुत ठंडा होता है तो जेहेतु छुआ मानकर इम्यूनिटी सिस्टम बहुत कम से ठंडा धरवार बहुत चांसेस थाए सब बेले तो पेरेंट्स मानक मोर गोटे रिक्वेस्ट कि जमी छोट मोट किसी ठंडा हो गला तो पेरेंट्स माने टेंशन हुंतुनी किछि नहीं सेटा गोटे बहुत ही नॉर्मल जिनस छोट छुआ मानक हम ही तो आउ रहा कि छुआ मानक सांगे सांगे किसी एमती नॉर्मल जिनस मेडिसिन भी तुरंत दिंतु ना कहीं दिंतु मना करनी कि देवेनि मेडिसिन देवेनि तो एक्चुअली किसी जमी आम पिला बेलू भी आमको तेल मसाज किसी होम रेमेडी द्वारा आमको ठीक कर जाऊला तुलसी रस महू एमती तो बहुत टाइप अच्छी समस्ते जानी तो मुझे ये करुच्ची तो हठात आपण मैंने मेडिसिन दिंतुनि किसी एमती होम रेमेडी करंतु छुआ मानकू तो से छुआ मान भल समस्त भल होता है तो मु भी लियो जाऊली बनवाई सेटा तेल तो मसाज ऑयल गोटे मस्टार्ड ऑयल रे तो मुझे कौन केमती बन मुझे देखेबी आउ ए तेलटा केवल छुआ मानक नुहे ओनली बेबीज मानक नुहे यहाँ सब एज लोक मानी स्पेशल भिडियोटा भी आज सब एज लोक मानी तो जानी थे समस्त को आजिकल गोटे कॉमन प्रॉब्लम हो गला जे दरज आंठू दरज अंटा दरज कहूणी दरज बहुत कॉमन प्रॉब्लम हो गला तो मुझे से तेलटा बनाऊँगी से सब एज लोक मैंने यूज करें से तेलटा मालिश करें मुझे कहबी कि आंठू दरज ये सब बिल्कुल कमिज सेमती किसी भी नहीं किसी ना एबे विंटर रे जेमती चलती तो कम से कम से मसाज कले रिलैक्स मिल बॉडी को बहुत भल लगे तो टेंशन आप बिल्कुल भी हूँ जब छुआ मान ठंडा होमती हम विंटर रे स्पेशली प्रथम वर्ष तो छुआ मान बहुत इन्फेक्शन ये सब होता है तो छुआ मान आम केयरफुली रखा भी दरकार तो ठीक अच्छे चलतु मुझे देखा मुझे केमती तेलटा बनाऊँगी एवं तो बनवाई जाऊँगी तो चाहिए मुझे भाविली कि आपण मानी हेल्पफुल हो पारे तो ठीक अच्छे चलतु स्टार्ट करवा तो ये मिक्सचर ऑयल बनवाई मुझा मस्टर्ड ऑयल नहीं जाइए गोटे गिनार अल्प टिके कम जदि बेसी दिन पे आप स्टोर करने चाहते अधिक क्वांटिटी नहीं पारे तो मुझे कम नहीं एटा नहीं 5-6टा रसुण कोला को काटी देछि आटा गोटे स्पून जुआणी मुठू नेबी तो मुझे तेलटा हल्का गरम करने छाड़ देछि तो यहाँ अल्प टिके गरम हो गला परे ये मु गैस को मीडियम फ्लेम रे रखी तेल हल्का गरम हो गला परे मुझे रसुणटा पके दौची अल्प टिके भाजी हो गला परे एटा हल्का गोल्डन ब्राउन हो गला परे मुझे जुआणी पकई देछि गोटे स्पून पकईकि टे मुझे चल दूची एवं आ सांगे सांगे गैस भी बंद कर दूची कहीं यहाँ कला पड़ापी आम दबानी ये गरम तेल रे ऑलरेडी पूरा माने भाजी हो जाए तो मुझे सांगे सांगे बंद कर देछि तापर ठंडा करने छाड़ीदबा आ ठंडा हो सारा पर एमती गोटे काच डब्बा बा काच जार को धोईकी यहाँ भल खरारे सुखे देते पानी जमी बिल्कुल न रहिबो तो यहाँ ठंडा है मुझे जार को छाणीदेवी तो एबे तेलटा टिके ठंडा है मुझे जार रे रखी दउची
ध्यान देवी जारटा जमती पानी नथिबो बा ओदा नथिबो ताको भलरे ड्राई करदेवे। तापरे एमती छाणीदेवे। छाणिले कौन कि से जुआणी से गुड़ा सबू रही छन्नी रे। तो ये तेलटा को एमती डायरेक्ट लगे पारे नहल नहीं बेटर कि टिके काढ़ी लगे पूर्व टिके उषुम करदे तो बहुत भल काम करथाए। तो आई होप कि ये रेमेडीटा आपण हेल्पफुल हो पार। आउ तेलटा तो देखिले एटा बनी जाइए। आउ ए तेलटा को नॉर्मल कोठी भी रखी पारे फ्रिज फ्रिज रे रखिबेनी। तो आउ यूज कला को जदि टिके उषुम करदेवे तो तार बहुत भल काम करथाए। से कही कि यहाँ बेबीज मान जदि छुआ मान को बेसी ठंडा लगी थाए ठंडा थाए तो ताको दिन में 2 ରୁ 3 थर भी यूज करें। अदरवाइज यहाँ सब बेले यूज करेंगे डेली लगेबेनी कहीं यहाँ बहुत गरम करे मुंडे स्पेशल भी लगेबेनी। नॉर्मली मुंड एमती छुआंकर गरम रुहे तो आपको कौन करेंगे पापुली रे पाम रे लगेबे। किंतु पाम रे लगेला बेले ध्यान दौथिबे कि जमती मुहरे न नियंती छुआ माने। तो जदि ध्यान दे पारिबे भल कथा नले आपको तेल को पाद तले लगेबे आउ चेस्ट रे लगेबे बैक साइड रे लगेबे पिठी रे। तो ताको भलरे मालिश करेंगे तो बहुत छुआ मान को बहुत रिलैक्स लगी थाए। तो ये तेलटा एक्चुअली विंटर रे बहुत काम करथाए आउ बहुत बढ़िया होता है छुआ मान पाई। ताले वीडियोटा जदि भल लगी थाए ताले आपण शेयर भी करि परिबे। लियो को मु एमती तेल ए तेलटा मु रखी कि एटा पळेब गोटे सप्ताह खंडे मझिरे मझिरे मु ताको लगे दिए सब बेले लगाएनी। जदि लागुची कि छुआ को ठंडा हेइची ताले ताकू दिन में 2 थर 3 थर भी लगे पारे। तो देखिले तो यहाँ तेलटा बने बहुत कम टाइम लगे 5 मिनिट ही लगे किंतु फायदा बहुत बेसी तेल रे। आउ जदि आज वीडियोटा भल लगी थाए ताले लाइक बटन को दबे दिंतु और कमेंट करके जनातु कौन केमती लगला। प्लीज वीडियोटा को शेयर करंतु अन्य पेरेंट्स मानकू कि तांकर भी विंटरटा केमती स्मूथ जाऊ तांका पई भी किछि हेल्प हेई पारु तांका छुआ मानक पई। तो रहिली बाय बाय।